बिग मैजिक पर एक्टर कॉलिंग एक्टर। मैं कार्तिक बोल रहा हूँ। शाबाश बेटे, टॉक ऑन। डैड, ये चेंजिंग वेदर से सबको वायरल कॉफ एंड कोल्ड हो गया है, मुझे भी। सब आकर दवाई सजेस्ट करते हैं। मेरे पड़ोसी ने कहा है कि हर आधे घंटे पर गर्म पानी में ब्रांडी पियो और शुड आई गो टू द डॉक्टर डैड? देखो बेटा, इस बात पर मुझको दो पंक्तियां याद आती हैं। अर्ज करता हूँ, मुलायजा फरमा। डैड, ये मौसम का जादू है मितवा, ना अब दिल पे काबू है मितवा। नैना जिसमें खो गए दीवाने से हो गए, तुम्हारा ये जादू है समथिंग मितवा बेटे, अमित वाह। पर डैड, इसका मेरी प्रॉब्लम से क्या कनेक्शन है? देखो बेटे, हालांकि इसमें जोर आया नहीं है कि ठंडी का पीरियड होता है, वो बहुत खतरनाक होता है, इसमें ये जुकाम वुकाम बहुत हो जाता है। लेकिन बेटे, अगर तुम हर आधे घंटे पे 2 चम्मच ब्रांडी पियोगे तो तुम उसके बाद डॉक्टर के पास नहीं जाओगे, बल्कि रास्ते में कहीं गटर में ही गिर जाओगे तो लाजमी है। बाकी फोन जल्दी से रखो क्योंकि कॉल वेटिंग में आजमी है। एक्टर कॉलिंग एक्टर, सिर्फ बिग मैजिक पर।